नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन आपके फेवरेट यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है मैक1 टेक1, जो कि समय समय पर आपको मैकेनिकल और टेक्निकल एस्पेक्ट्स की जानकारी देता रहता है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने जा रहे हैं क्वांटम की तरफ से 4 पोर्ट्स USB हब का, जिसका मॉडल नंबर है QHM6633, जो कि मार्केट में आपको आसानी से 150 रुपीज़ से लेकर 250 रुपीज़ के बीच में मिल सकता है। फ्रेंड्स, ये USB हब कंप्यूटर एक्सेसरीज जगत में एक बहुत ही महत्वपूर्ण डिवाइस मानी जाती है, क्योंकि इसके माध्यम से आप मल्टीटास्किंग कर सकते हैं कंप्यूटर से रिलेटेड, और अपने प्रिंटर, मोबाइल डिवाइस एट्सेट्रा को चार्ज और कनेक्ट कर सकते हैं इसके माध्यम से। तो आइए फ्रेंड्स, अनबॉक्सिंग करने से पहले ज़रा इसके बॉक्स पर हम नज़र डाल लें कि कंपनी ने क्या क्या फ़ीचर्स इसमें दिए हैं। फ्रेंड्स, इसमें सबसे पहले यदि आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो मॉडल नंबर आपको देखने को मिलेगा। अल्ट्रा हाई स्पीड इसमें मिलेगी आपको, और 480 Mbps की स्पीड का कंपनी दावा करती है। USB 2.0 आपको इसमें देखने को मिलेगा, और साथ ही इस USB हब पर 1 ईयर की वारंटी आपको मिलेगी। फ्रेंड्स, ये USB हब आपको मार्केट में 4 कलर्स में मिल सकता है, वाइट, ब्लैक, ब्लू और मजेंटा में। यहाँ पर इन्होंने वाइट पर टिक किया हुआ है, इसका मतलब ये इस पैकेज में जो USB हब मेरे पास आया है वो वाइट कलर का होगा। तो कुल मिला के फ्रेंड्स, जिनका कंप्यूटर से रिलेटेड काम है उनके लिए ये डिवाइस काफ़ी बेनिफिशियल और वरदान के रूप में सिद्ध हो सकती है। तो आइए फ्रेंड्स, अब बारी आ गई है कि हम इस USB हब को अनबॉक्स करके देखें कि ये किस प्रकार दिखता है। काफ़ी लाइट वेटेड है ये फ्रेंड्स। ये कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। ये 4 USB पोर्ट्स इसमें आपको देखने को मिलेंगे। क्वांटम की बैजिंग, आइए फ्रेंड्स, अब हम अपने USB हब को लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके इसको यूज़ करना सीखें। फ्रेंड्स, आपने इस एंड को लैपटॉप के USB पोर्ट में इंसर्ट करना है। एक साउंड प्रोड्यूस हुआ है जो ये इंडिकेट करता है कि USB हब जो है हमारे लैपटॉप के साथ कनेक्ट हो चुका है। इसके बाद फ्रेंड्स, मैं अपने लैपटॉप के माउस को इसमें इंसर्ट करके इसको कनेक्ट करूँगा। ये देखिए फ्रेंड्स, रेड लाइट ब्लिंक करने लगी है, इसका मतलब हमारा जो माउस है वो USB हब में इंसर्ट हो चुका है और कनेक्ट हो चुका है। ये पेन ड्राइव भी फ्रेंड्स आपको इसमें इंसर्ट करके कनेक्ट करके दिखाई जाएगी कुछ इस प्रकार से। और जो USB स्टार डेकोरेशन लैंप है, जिसके विषय में मैंने फ्रेंड्स अपने चैनल में एक डिटेल वीडियो भी बनाया हुआ है, उसको भी इंसर्ट करके आपको कनेक्ट करके दिखाया जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी कनेक्ट हो चुका है हमारे USB हब में। और लास्ट फ्रेंड्स, इसके जो चौथा पोर्ट है उसमें मैं अपना स्मार्टफोन कनेक्ट करके आपको दिखाऊंगा। तो इस प्रकार फ्रेंड्स, आप USB हब का प्रयोग करके मल्टीटास्किंग कर सकते हैं और अपना टाइम सेव कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, जिसमें हमने रिव्यू किया क्वांटम के 4 USB पोर्ट का, जिसका मॉडल नंबर है QHM6633।
ऐसी ही और वीडियोस को देखने के लिए प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए आपके फेवरेट यूट्यूब चैनल को, जिसका नाम है Mech1 Tech1। थैंक्स अ लॉट फॉर योर सपोर्ट। हैव ए गुड डे।